अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं व्हाट इज़ लिटरेचर एंड व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ लिटरेचर। तो सबसे पहले हम इसका डिक्शनरी मीनिंग देखेंगे। तो डिक्शनरी मीनिंग है इसका कलेक्शन ऑफ रिटन वर्क्स। पास में लिटरेचर की डेफिनेशन में जो आर्टिस्टिक, इमेजिनेटिव और इंटेलेक्चुअल वर्क जो था उसको समझा जाता था कि ये लिटरेचर है। लेकिन पिछले कुछ अरसे से इसकी डेफिनेशन को थोड़ा एक्सपेंड कर दिया गया है। अब इसमें थोड़ा ओरल लिटरेचर भी आ जाता है। इसमें नॉन फिक्शन, फिक्शन, जर्नलिज़म, थीसिस, आर्टिकल्स सब कुछ इंक्लूड किया जाता है लिटरेचर में। तो ये सब कुछ लिटरेचर कहलाता है। तो इसके अलावा आप एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट हो और उसके बारे में जो कुछ भी लिखा गया हो, चाहे वो नॉन फिक्शन हो, चाहे वो बुक्स हों, आर्टिकल्स हों या फिर थीसिस हों, जितना भी कुछ उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में लिखा गया है वो सब भी लिटरेचर में इंक्लूड होगा। इसके अलावा इसके भी और मीनिंग्स भी हैं। इसको एक्सप्रेशंस ऑफ लाइफ भी कहा जाता है। इसके अलावा लिटरेचर को नेशंस की ऑटोबायोग्राफी भी कहा जाता है। ऑटोबायोग्राफी वही होती है जिसमें जो राइटर अपने बारे में ख़ुद लिखता है। तो लिटरेचर जो है, जो कुछ भी लिटरेचर में जितनी बुक्स भी इंक्लूड की जाती हैं वो सारी अपने अपने एरा को डिफ़ाइन कर रही होती हैं। तो ये पूरे नेशन के को डिफ़ाइन कर रही होती हैं कि वहाँ का कल्चर क्या है, वहाँ के लोग कैसे हैं, कैसे रहते हैं। तो ये सब लिटरेचर में इंक्लूड होगा। तो अब हम डिस्कस करते हैं फंक्शंस ऑफ लिटरेचर। लिटरेचर का क्या फंक्शंस हैं, क्या पर्पस है लिटरेचर का। तो एक होता है डायडैक्टिक पर्पस और एक होता है एस्थेटिक पर्पस। डायडैक्टिक होता है जिस मोरल लेसन जिसमें हमें मिलता है। जब हम लिटरेचर को रीड कर रहे होते हैं तो हम राइटर का एक्सपीरियंस एक्सप्लोर कर रहे होते हैं। हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है लिटरेचर से। ज़ाहिर है राइटर्स होते हैं वो डायडैक्टिक पर्पस के लिए भी लिखते हैं। उनका अंदर कोई मकसद होता है जो हमें गेन करना होता है। और दूसरा है, सेकंड पे है एस्थेटिक प्लेयर, जस्ट एंड इट मीन्स टू सीक प्लेयर। जब हम लिटरेचर रीड करते हैं तो हमें अच्छा लगता है, तो हम अपने प्लेयर के लिए भी रीड करते हैं। फिक्शन हो गए जैसे कि नावल्स, बड़े बड़े फेमस राइटर्स हैं जिन्होंने बड़े अच्छे नावल्स लिखे हैं, तो उनको अब हम एक तो हमें उनका कुछ सीखने को मिलता है, दूसरा हमें अच्छा लगता है उसको रीड करना। तो ये थे पर्पस, फंक्शंस और डेफिनेशन। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। और एंड पे आप मुझे अब बताएंगे कि हु इज़ द फादर ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, और ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अल्लाह हाफिज़।